दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप जानते हैं, कल हमने शाम में लगभग 5 से 6 के बीच में डीजीपी बिहार श्री गुप्तेश्वर पांडे जी से मुलाकात की थी और हमारे मुलाकात का मकसद था कि हम सीतामढ़ी मुद्दे पर जो कस्टोडियल डेथ हुए 2 नौजवान का, उसके सिलसिले में हम मिलने गए थे। हम ये चाहते हैं कि हमने डीजीपी साहब से यही बोला कि जो मुतालबा हमारा यही था कि जो बच्चे हैं, जो नौजवान हैं, उसका फाइनेंशियल कंपनसेशन दीजिए, और दूसरा कि आप जो फाइनेंशियल कंपनसेशन के अलावा जो दोनों नौजवान हैं जो पुलिस वाले भागे हुए हैं, उसको पुलिस वाले को आप कठोर से कठोर कार्रवाई की जाए। अभी तक अफसोस उनकी गिरफ्तारी नहीं हुई है, और जो थाना प्रभारी जब पकड़ा गए थे, जो थाना प्रभारी ने छोड़ा है उन लोगों को, तो उस थाना प्रभारी पे भी क्रिमिनल केस होना चाहिए। अभी तक एफआईआर में नाम नहीं हुआ है। तो डीजीपी साहब ने कहा कि ये जानकारी उन्हें है नहीं, तो उन्होंने कहा कि आई एम मॉनिटरिंग द केस एवरी डे। हमने उनको इंडियन एक्सप्रेस का रिपोर्ट का भी हवाला दिया और उनको दिया भी एक कॉपी, उनको दिखलाया भी और एक वो भी दिया। तो डीजीपी ने कहा कि नहीं, हम मॉनिटरिंग कर रहे हैं और इंशाल्लाह हम मॉनिटरिंग करेंगे, वो केस वो देखेंगे और हम लोग भी अलर्ट रहेंगे। हम नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन भी जा रहे हैं और उनकी फैमिली ह्यूमन राइट कमीशन भी जा रही है और हम वहाँ भी जाएंगे, हम केस भी करेंगे। तो अगर पुलिस एक्शन नहीं लेगी तो हम न चुप रहेंगे, न डरेंगे, न झुकने वाले हैं, क्योंकि किसी भी मजलूम की, किसी भी बेगुनाह की मौत पुलिस को अधिकार नहीं है कि मारने की। कोर्ट अदलिया फैसला देगा, अदलिया का फैसला सबको सर्वमान्य है। लेकिन 2 नौजवान, को एक उसमें सऊदी अरब में थे, दूसरा यहीं का लोकल थे, एक पर तो कोई केस भी नहीं था। आपने मारा, नाखून का उसमें कांटी का निशान था, तो ये कहाँ का इंसाफ है। डीजीपी साहब को मैंने बोला कि सर, सीतामढ़ी में पहले भी घटना हुई थी, 82 साल के एक बुजुर्ग को जिंदा जला दिया गया था, तो आखिर सीतामढ़ी में क्यों हो रहा है। अफसोस उससे ज़्यादा होता है जो सेकुलर ताकतें जो वोट लेने की बात करती हैं। अभी तक जो लीडर अपोजिशन तेजस्वी यादव जी हैं और कांग्रेस के मदन मोहन झा या कांग्रेस के लीडर ऑफ हाउस, किसी ने कुछ नहीं बोला। स्कैंडल जलाने से नहीं होगा, सीतामढ़ी चाहिए। आप वोट लेते हैं, आप अकलियत के नाम पे वोट लेते हैं, आप अकलियत का, भाजपा का डर दिखा के आप वोट लेते हैं। नीतीश जी टोटल, जो लॉ एंड ऑर्डर की बात चलती थी, नीतीश जी टोटल सरेंडर कर गए और इतना इनकी पुलिस के मनोबल बढ़ गया है जो बहुत अफसोसनाक है हिंदुस्तान की डेमोक्रेसी के लिए और पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन के लिए। आपको कोई अधिकार नहीं देता है कि आप किसी को मार दे, किसी को। कोर्ट जो फैसला लेगा उस सबको मानना है। तो आपसे यही गुजारिश है, आप भी जो मुख्तलिफ तंजीम है, जो मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशन है, वो भी मिले। हमने और हम गए थे और डीजीपी ने तो पॉजिटिव कहा और उम्मीद करते हैं कि सरकार इस पर संज्ञान लेगी, आगे कोई मामला नहीं होगा, क्योंकि हम चुप नहीं रहेंगे। हम इलेक्शन में ज़रूर बिजी हैं, हम ज़रूर मिशन किशनगंज सीमांचल में लगे हुए हैं, लेकिन हम उसमें भी अलर्ट हैं। हम लोग गए और बाज़ाब्ते इसीलिए मिले भी, और तमाम दूसरे साथियों से, दूसरे तंजीमों से भी है कि आप भी अपनी आवाज़ उठाइए और हर मजलूम के साथ खड़े रहिए। जालिम को बेनकाब करना है। नीतीश जी, अभी भी वक्त है। जो आपने मिट्टी में मिल जाएंगे, भाजपा में नहीं जाएंगे, लेकिन आप मिट्टी में तो मिल ही गए और भाजपा में अपना अस्तित्व आपने खत्म कर दिया। अभी अपनी एसपी को, अपने डीएम को, अपने पुलिस प्रशासन को आप समझाइए। हमने कठोर से कठोर कार्रवाई ली। हमने डीजीपी साहब को 15 दिन का टाइम दिया है। उन्होंने कहा कि कुर्की जब्ती करा रहे हैं, एफआईआर भी होगा और कंप्रेशन सेशन के बाद डीजीपी ने खुद कहा, पर प्रदेश का प्रमुख होता है डीजीपी, हम उनका आश्वासन मिला है, तो 15 दिन के लिए उनकी भी बात देख लेते हैं और आप लोग का साथ चाहते हैं, क्योंकि लोकतंत्र में, डेमोक्रेसी में सबसे बड़ा हथियार आपका वोट है। आप वोट की ताकत को बढ़ाइए, अपनी क़यादत को मजबूत कीजिए और हमेशा मजलूम के साथ खड़े रहिए, जालिम के खिलाफ हमेशा आवाज़ बुलंद करिए। दोस्तों, ये शहर के बीचों बीच नाला है, नदी है, ये बहुत ही यहाँ की पुरानी नदी है, लेकिन आप इसकी स्थिति देख सकते हैं कि ये नदी की क्या हाल है। आप देख लीजिए नदी कहाँ से नदी लग रहा है, दूर दूर तक आपको दिख रहा होगा। यहाँ गंदगी, आसमान, ज़मीन पर गंदगी अपने अंबार पर है। सरकार की तरफ से क्या ध्यान होना चाहिए तो नहीं जानते हैं, लेकिन जिला इसके तरफ से भी, प्रशासन की तरफ से, ऊपर से यहाँ के जो लोकल पॉलिटिकल नुमाइंदा है, आप देख सकते हैं कितनी गंदगी है।
हमारी लड़ाई सीमांचल के लिए, हमारी लड़ाई किशनगंज के विकास के लिए। ये शहर का मामला है, ये बीचों बीच शहर में है। ये आप देख सकते हैं कितनी गंदगी है, और दूर दूर तक जहाँ भी जाइएगा ये यहाँ की बहुत ही फेमस पुरानी नदी रमज़ान नदी है। कोशिश करेंगे कुछ लोग से भी बात करने की। देख लीजिए आप कितनी गंदगी है। सर एक मिनट रुकिएगा, आप यहीं के रहने वाले? ये नदी ये कैसी है? ये कितना दिन से देख रहे हैं गंदगी? गंदगी बहुत शुरू से। हाँ। क्या इससे कुछ नुकसान है कि फायदा है? नुकसान है। नुकसान है लगता है। हाँ। ये पूजा यही पानी में होता है। छठ पूजा इसी पानी में होता है। सर कोई देखने वाला नहीं साफ सफाई का? कोई देखने वाला। ये देख लीजिए छठ जैसा पावन पर्व भी इसी में होता है, और गंदगी आप देख सकते हैं कि अंबार है। और लोग से भी कोशिश करेंगे बात करने की। ये आप देख सकते हैं कि कितनी है ये नदी का हाल। ये लोकल नदी है, यहाँ से एमएलए कांग्रेस से हैं। अब बात है, मैं एक स्टूडेंट है, मैं उससे भी रब्ता करना चाहूँगा। मैं पूछूंगा कि क्या जी छोटू, ये नदी का क्या हाल है? हाँ, कितना दिन से देख रहे हो? हम तो गांव से हैं, लेकिन यहाँ बहुत कम साफ सफाई होता है। बहुत कम सफाई। तो देख सकते हैं आपकी क्या स्थिति है। ये नदी है, यहाँ के मुकामी, यहाँ लोग हैं। ये आप देख सकते हैं कि जानवर भी है, और छठ जैसा पावन पर्व होता है। बस आपसे यही उम्मीद करते हैं कि वोट फॉर चेंज, वोट फॉर सीमांचल, वोट फॉर किशनगंज, वोट फॉर डेवलपमेंट। उम्मीद करते हैं कि आप विकास के भागीदार बनिएगा, इस हमारी मुहिम में साथ रहिएगा, ताकि सीमांचल का विकास हो सके, बिहार का विकास हो सके, और खासकर किशनगंज का विकास हो सके। शुक्रिया। हम आपसे बस यही मुद्दबाना गुजारिश कर रहे हैं, बस यही चाहते हैं कि हमारी लड़ाई, हमारी मुहिम में जुड़िए, सीमांचल के विकास के लिए, किशनगंज के विकास के लिए। भारत 1971 में हमारा ये रोड है। आप रोड की स्थिति देख सकते हैं, ये रोड की स्थिति क्या है। और ये सादगी वाले एमएलए हैं यहाँ पर। मेरे जेएनयू के साथी, मेरे जामिया के साथी, मेरे दिल्ली विश्वविद्यालय के साथी, सब उनको सादगी वाला विधायक, अपने से कंबल उठाए हुए हैं तो अपने से चादर उठाए हुए हैं, वही विधायक है भाई। यहाँ रोड की स्थिति देख लीजिए। उनको चुनाव जीते हुए साढ़े 3 साल हो गया है, अक्टूबर में 4 साल हो जाएगा। अब विधायक जी का ये रोड की स्थिति है। आप समझ सकते हैं कि आम लोगों को कितनी परेशानी होती है। अब विधायक जी सादगी पे पूरी दुनिया उनके निछावर है। आप देख लीजिए रोड की स्थिति क्या है, आपको आगे आगे पता चलते जाएगा कि रोड कैसा है, क्या है। अब इनको किस सादगी में वोट दिया जाए समझ में नहीं आता है। लोग बोलेगा तो बोलेंगे बोलता है। अब भाई क्या बोलता है? अगर सच्चाई बोलना गुनाह है तो गुनाह है। आखिर रोड कब बनेगा? पूरे बलरामपुर बारसोई में आप देख लीजिएगा, ज्यादातर इलाके में रोड की स्थिति जड़ से जड़ है। 2017 में बाढ़ आया था इस इलाके में। उसके बाद बाढ़ के बाद स्थिति हो गई, व्याकुल हो गई, चिंताजनक। गांव इलाका है भाई, टैक्स तो लोग गांव के भी देते हैं, शहर के भी लोग देते हैं टैक्स। और उसके बाद ये इलाका देख लीजिए, सड़क है, ये बनी है हर तरह, आप देख सकते हैं स्थिति क्या है सड़क की। अब इसमें परसेंटेज कितना क्या चलता है तो सादगी वाले विधायक बतलाएंगे, क्योंकि उनकी सादगी के उनके जो चम्मच हैं वो सुबह शाम सादगी पे नाम लेते हैं। तो मैं पूछता हूँ, एक औरत कोई प्रेग्नेंट है, उसको हॉस्पिटल जाना है, तो सादगी वाले विधायक का कुछ सादगी तो लेके नहीं जाएगी, उसको तो अच्छी रोड चाहिए। अब विधायक जी बताइए ये रोड की क्या स्थिति है। आप देख सकते हैं ऑटो भी आ रहा है, गरीब झोपड़ियां भी आपको दिख रही होगी, दोनों तरफ सवारी गाड़ी आती रहती है। यह हिंदुस्तान है, बिहार है, सीमांचल है। नीतीश जी विकास की बात करते हैं, और हर दिन ये आप देख सकते हैं यहाँ की गुर्बत को, इसी में लोग खुश रहते हैं अपने उसमें। ये आप देख लीजिए, ये सीमांचल है। हमारी कोई जेन्युइन मांग कुछ अलग तो है नहीं, वोट देते हैं सब लोग। ये देखिए यहाँ के गुर्बत का हाल, यहाँ के लोगों का हाल आप देख सकते हैं। आप यह हिंदुस्तान का बिहार है। मोदी जी डिजिटल इंडिया की बात करते हैं, नीतीश जी
न्याय के साथ विकास की बात करते हैं। और आप देख लीजिए यहाँ का रोड की क्या स्थिति है, आप अच्छे से देख सकते हैं। बरसात आया नहीं, आप रोड पे पानी भी देख सकते हैं कि क्या पानी लगा हुआ है रोड पर। और अच्छे से देख लीजिए, गाड़ी का जर्किंग से आपको एहसास होता होगा कि क्या स्थिति है रोड की। हाँ, ये देख लीजिए, अभी बरसात नहीं आया है लेकिन आप देख सकते हैं कि बारिश की पानी लगा हुआ है। और जेएनयू में बैठे मेरे जो दोस्त लोग हैं, उनसे जब मिलते हैं तो उनकी सादगी की खाली चर्चा करते हैं। एमएलए का काम होता है लोकल लेवल पे आवाज़ उठाना, लोकल लेवल पे आप करना। ये देख लीजिए आप, धीरे ये देखते रहिए, ये पानी है लगा हुआ है, आप देख सकते हैं। ये देख लीजिए, देख लीजिए रोड की स्थिति है। बारिश, ये सीमांचल लोग तो देख रहे हैं। कुछ लोग किशनगंज में बैठे हुए हैं, कुछ लोग किशनगंज में बैठे हुए हैं, दिल्ली में बैठे हुए हैं। वो बोलते हैं कि सिर्फ बलरामपुर, सिर्फ किशनगंज का मुद्दा उठाता हूँ। मैं पूरे सीमांचल का मुद्दा उठाता हूँ। मैं पूरे बलरामपुर बारसोई का ही नहीं, पूरे सीमांचल का मुद्दा उठाता हूँ। मुझे कोई तनख्वाह नहीं मिलती है जो मैं किसी पर्टिकुलर जगह का क्वेश्चन उठाऊं या पर्टिकुलर एरिया का क्वेश्चन उठाऊं। मैं पूरे सीमांचल का उठाऊंगा, चाहे उसमें कटिहार हो, पूर्णिया हो, अररिया हो, किशनगंज हो, कोचादामन हो। आप देख लीजिए, बरसात आया नहीं है, आप देख सकते हैं रोड की स्थिति। बरसात नहीं है, लेकिन सादगी वाले विधायक जेएनयू के, खासकर जो मेरे दोस्त हैं, उनके क्षेत्र में ऐसा रहेगा तो बीजेपी, अगर कांग्रेस या एमआईएम या सीपीआई रहेगी, कोई दूसरी पार्टी रहेगी तो खूब बोलेंगे, जेएनयू में खूब बात चलेगी। तो मैं कोई सरकार का तनख्वाह नहीं लेता हूं। मैं कटिहार, पूर्णिया, अररिया, किशनगंज, कोचादामन, ठाकुरगंज, बहादुरगंज, टेरागाज, छतरगाज, पोठिया, अमोर, बैसी, डगरुआ, रोटा, बलरामपुर, बारसोई, कोचादामन, बिघोर, कचना, धचना, नरपतगंज, रानी, सुट्टी, जोकी, पूर्णिया, फारबिसगंज, कदवा, प्राणपुर, मनिहारी, मनसाही, कोड़ा, सबकी आवाज़ उठाऊंगा। लेकिन एमएलए साहब महबूब आलम साहब माले के एमएलए हैं, सादगी वाले एमएलए हैं भाई। हम उनका नाम सादगी वाला एमएलए रखते हैं क्योंकि उनकी सादगी पे लोग फिदा है। लेकिन हमें तो रोड चाहिए, हमें तो सड़क चाहिए, हमें तो विकास चाहिए। इनको भी एमएलए बनाए थे 2001 से लेकर 2005 तक, फिर उनके भाई को भी एमएलए बनाया गया भाई, फिर उनको भी फिर एमएलए बनाया गया। तो एमएलए बनने में इनकी कोई कमी नहीं है, तनख्वाह लेने में कोई कमी नहीं करते हैं, लेकिन इलाके का विकास भी होना चाहिए। यह बलरामपुर बारसोई सिर्फ उनके वोट की जागीर नहीं है। देख लीजिए आप रोड की स्थिति क्या है, आप समझ सकते हैं कि रोड कैसा है, क्या है। ये बहुत चलता फिरता रोड है, ऐसा नहीं कि रोड ये डायरेक्ट 4 लेन को जोड़ता है दंगड़ा को। बालूगंज दंगड़ा हम लोग है, ये आखिरी छोर है बलरामपुर बारसोई। तो मेरा आप लोगों से यही अपील है, सादगी वाले विधायक का नाम है, सादगी वाले विधायक साहब का नाम है सीपीआई माले के महबूब आलम साहब। वो 2000 में एमएलए बने थे, 2005 में उनके भाई, वो फिर बन गए थे, फिर 2005 में उनके भाई को बनाया गया, फिर 2015 में फिर एमएलए बने हैं। मतलब घर में उनको भी पेंशन आ रहा है, उनके भाई को भी आ रहा है, सब व्यवस्था टाइट है। लेकिन जहां बोलिएगा तो बोलेगा भाजपा हराओ, नीतीश हराओ, कांग्रेस हराओ, और उनका काम पर कोई टिप्पणी नहीं कीजिए भाई, क्योंकि वो सादगी वाले विधायक। तो आपसे यही अपील है। मैं सब जिला घूम गया हूँ अल्लाह के फजल से। रागिब साहब, आप जाके लोकेशन देखते हैं। आदिल हसन करने में कल मैं डीजीपी से भी मिला है। जब आपके कांग्रेस के एमएलए और राजद के एमएलए के पास हिम्मत नहीं होती है कि 82 साल जैनुल अंसारी साहब को जलाया गया तो वो जा पाए, जब पुलिस कस्टडी में 2 लोगों को दो लोगों को मारा गया तो नहीं गया। कल हम डीजीपी से भी मिलके पटना से आए। तो हम अपनी आवाज़ उठाने में कम नहीं रहेंगे, क्योंकि बैरिस्टर सदुद्दीन ओवैसी साहब, अख्तरुल ईमान साहब, हम यही सीखे हैं कि अपनी आवाज़ उठाएं। हम कोशिश करते रहेंगे, हम सीमांचल के हक की आवाज़ उठाते रहेंगे।
और अभी बलरामपुर बारसोई विधानसभा का लाइव चल रहा था। आपसे यही गुजारिश है कि बढ़ेगा सीमांचल, बदलेगा सीमांचल की मुहिम में जुड़े और सीमांचल को एक विकसित सीमांचल बनाने में हमारी मदद करें। बैरिस्टर सदुद्दीन ओवैसी साहब ने पार्लियामेंट में 371 बिल रखा है। अख्तरुद्दीन साहब बिहार की क़यादत कर रहे हैं और सीमांचल की इस लड़ाई में हमारे साथ है, हमारे सरपरस्त हैं। तो आपसे यही मुद्दाबाना अपील है, गुजारिश है कि वोट फॉर चेंज, वोट फॉर डेवलपमेंट। बार बार उन्हीं पार्टियों को मौका ना दे जो आपके साथ क्या हुआ आप देखते हैं। आपके अच्छी सड़कें, हॉस्पिटल, स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी, ITI कुछ नहीं है, सिर्फ भाषण है और राशन भी अच्छा नहीं है। बाढ़ से आप परेशान हैं। तो आपसे यही जिम्मेदारी है, गुजारिश है कि आँख खोल के वोट दें, सीमांचल को विकसित बनाने में हमारी मदद करें।